पुकार तालागैंग मौसम अलर्ट। बारिश, तेज आंधी, गरज चमक के तूफान 18 फरवरी से 21 फरवरी को पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा में तश्कील पाएंगे, जिससे पंजाब खित्ता पोठोहार के पीके के इलाकों में तेज आंधी झक्कड़ चलने के इम्कानात मौजूद हैं, जहां पर 60 से 100 किलोमीटर पर आवर तक तेज हवाएं साथ बारिश मुतवक्के। आंधी, बारिश और बर्फबारी के दौरान किसानों और सयाहों को मोहतात रहने की हिदायत जारी।